भारत में हम सड़क के लेफ्ट साइड ही क्यों चलते हैं, वजह जानकर आप भी चौंक जाएंगे। क्या आपने कभी सड़क पर ड्राइविंग करते समय सोचा है कि भारत में हम हमेशा बाईं ओर यानी लेफ्ट साइड ही क्यों चलते हैं, जबकि अमेरिका और यूरोप के कई देशों में लोग दाईं ओर गाड़ी चलाते हैं। क्या यह सिर्फ एक नियम है या इसके पीछे कोई खास गहरा राज है? आज जानना जरूरी है कि इस कड़ी में हम इतिहास के पन्नों को पलटेंगे और जानेंगे इसके पीछे की असली और दिलचस्प कहानी। नमस्कार, मैं हूं दीपाली सिंह। इसकी शुरुआत होती है अंग्रेजों के आने से बहुत पहले, मध्यकाल के दौरान। उस समय ज्यादातर लोग दाएं हाथ से काम करते थे। घुड़सवार अपनी तलवार हमेशा बाईं ओर बांधते थे ताकि दाहिने हाथ से उसे तुरंत निकाला जा सके। सड़क के बाईं ओर चलने से उनका दाहिना हाथ दुश्मन की तरफ रहता था, जिससे हमले के समय बचाव करना आसान होता था। बस यहीं से लेफ्ट साइड चलने की परंपरा शुरू हुई, जिसे बाद में अंग्रेजों ने आधिकारिक नियम बना दिया। जब अंग्रेजों ने भारत पर राज किया तो उन्होंने अपनी लेफ्ट साइड ड्राइविंग प्रणाली को यहाँ भी लागू कर दिया। सड़कों, रेलवे और यातायात के शुरुआती नियम इसी आधार पर बनाए गए। धीरे धीरे ये पूरे देश में आदत और कानून बन गए। अब सवाल यह आता है कि 1947 में आजादी मिलने के बाद हमने इसे बदला क्यों नहीं? इसके पीछे 3 बड़े कारण थे। भारी खर्च। अगर हम नियम बदलते तो देश के हर रोड, सिग्नल, साइन बोर्ड और चौराहों को रातों रात बदलना पड़ता, जिसमें अरबों का खर्च आता। गाड़ियों की बनावट। भारत की लाखों बसों और ट्रकों की स्टीयरिंग सिस्टम को बदलना नामुमकिन जैसा था। पड़ोसी देशों से तालमेल। पाकिस्तान, नेपाल और श्रीलंका जैसे पड़ोसी देश भी लेफ्ट साइड चलते हैं। नियम बदलने से बॉर्डर पार, व्यापार और यातायात में भारी मुसीबत आती। वैज्ञानिक नजरिए से देखें तो लेफ्ट साइड ड्राइविंग में गाड़ी का स्टीयरिंग राइट साइड होता है। इससे ड्राइवर सड़क के बीचों बीच बैठता है और सामने से आने वाले ट्रैफिक और ओवरटेक करते समय बेहतर विजिबिलिटी पाता है। भारत अकेला नहीं है। ब्रिटेन, जापान और ऑस्ट्रेलिया जैसे कई देश आज भी इसी परंपरा का पालन करते हैं। तो अगली बार जब आप सड़क पर बाईं ओर चलें तो याद रखिएगा कि आप सदियों पुराने इतिहास का एक हिस्सा हैं। ऐसी ही अन्य रोचक जानकारियों के लिए दीपाली सिंह एक नई आवाज को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।